बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। जी मेरा नाम मोहम्मद मुस्तफा है। अच्छा मुस्तफा, आपका पहला टेस्ट है जी ये मेरा पहला टेस्ट। अच्छा, एक क्वेश्चन भी हमने आपसे पूछना है। आप हमें ये बता दें कि कंप्यूटर किसने इन्वेंट किया है? चार्ल्स बैबेज ने 1820 में। 1820 में, शाबाश, वेरी गुड। ठीक है बेटा, स्टार्ट करें। आप टाइप करना नॉर्मल पर आप लिखेंगे, देखते हैं कि आप हमें क्या स्कोर देते हैं। यस शाबाश, स्टार्ट कर दें जी। यस नॉर्मल है, बिल्कुल इजी होके लिखें। हाँ दोबारा कर दें, दोबारा कर दें। शाबाश शाबाश मुस्तफा, बेस्ट परफॉर्मेंस देने की कोशिश करेंगे आप अपनी। जी एस जी, वेरी गुड। क्या स्कोर है जी? 48, वेरी गुड, शाबाश बेटा। 48 स्कोर के मुताबिक आपका स्कोर क्या? 50 से ज़्यादा आ रहा है। अभी शॉर्ट पर जाएं आप, नॉर्मल को छोड़ दें। हाँ यहाँ से आप शॉर्ट पर जाएं, एक दफ़ा और प्रैक्टिस देखते हैं जी आपकी। ये प्लेंटी स्टोक ही है, समझ लें। सिर्फ चेक करना है कि वाकई 50 से ऊपर है। फटाफट लिख दें जी, शाबाश, बिल्कुल इजी होके, वरना पहला 48 तो है ही। शाबाश। क्या है जी? 45। हाँ नहीं जी, 48 तक ही हम इसे रोकेंगे। 48 ही अभी आपका सही जेन्युइन नंबर बन रहे हैं, तो इस हिसाब से आपको 25 में से 20 नंबर दिए जा रहे हैं। ठीक है जी, थैंक यू, शाबाश।